मम्मी मैं होली खेलने जा रहा हूँ। नए कपड़े पहनकर। बेटा कपड़े धोने में बहुत मेहनत लगती है। और इसके लुच्चे लफंगे दोस्त कपड़े और फाड़ देंगे। अबे यार ये तो ठीक है मम्मी। ये तो क्या हुआ? अभी तो ये था 5 साल पहले। अब तो जाऊँ। अरे बेटा सुबह ही तो मैंने अपना ये शॉट दिया था। ले इसे पहन। वीडियो बहुत ही मजेदार बनने वाली है। वीडियो को लास्ट ला बेटा भैया पूछा दे। तो मैं बाहर क्या पहन के जाऊँ? बेटा एक अतरंगी ड्रेस बना के देता हूँ। ये क्या पहना दिया? दोस्तों